આ દરમિયાન માછીમારોને દરિયો ન ખેડવા માટે સ્પષ્ટ સૂચના આપવામાં આવી છે દક્ષિણ ગુજરાતના પોર્ટ્સ પર નંબર 3 નું સિગ્નલ લગાવવામાં આવ્યું છે જ્યારે ઉત્તર ગુજરાતના પોર્ટ્સ પર નંબર 1 નું સિગ્નલ ચેતવણી રૂપે મૂકવામાં આવ્યું છે હવે વાત કરીએ મુખ્ય શહેરોની તો અમદાવાદમાં 26 અને 27 ઓક્ટોબરે ભારે વરસાદની આગાહી છે તો ગાંધીનગરમાં પણ 27 ઓક્ટોબરે ભારે વરસાદની શક્યતા બતાવવામાં આવી છે ત્યારે શું કહે છે હવામાન વિભાગના વૈજ્ઞાનિક રામાશ્રય યાદવ आने वाले सात दिनों के लिए प्रकाश की बात करेंगे तो उसमें गुजरात स्टेट के सारे डिस्ट्रिक्ट कवर हैं जिसमें लाइट टू मॉडरेट रेन का पूर्वानुमान है और वार्निंग की बात करेंगे तो हैवी रेनफॉल वार्निंग के लिए आने वाले चार दिनों के लिए गुजरात रीजन के लिए हैवी रेनफॉल की वार्निंग है और सौराष्ट्र के लिए बात करेंगे तो आज के लिए हैवी रेनफॉल की वार्निंग और कल के लिए वेरी हैवी रेनफॉल की वार्निंग उसके बाद डेव थ्री और डे फोर के लिए हैवी रेनफॉल की वार्निंग है और आज लिए जमन, गर और लिए और और के लिए जो डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर हैवी रेनफॉल की वार्निंग है वो डिस्ट्रिक्ट है भरूच सूरत नवसारी वलसाड़ दमन दादरा नगर हरेली तापी और डांग डिस्ट्रिक्ट शामिल है और सौराष्ट्र रीजन के लिए गिर सोमनाथ अमरेली और भावनगर डिस्ट्रिक्ट शामिल है और कल के लिए सौराष्ट्र में जहाँ पर हेरी हैवी रेनफॉल की वार्निंग है वो डिस्ट्रिक्ट है भावनगर अमरेली और बोटा डिस्ट्रिक्ट शामिल है और इसके अलावा सौराष्ट्र के सारे डिस्ट्रिक्ट कवर हैं जिसमें हैवी रेनफॉल की वार्निंग है और साउथ गुजरात के सारे डिस्ट्रिक्ट खबर हैं जिसमें कल के लिए हैवी रेनफॉल की वार्निंग है और थंडे स्टॉर्म की बात करेंगे तो आने वाले चार दिनों के लिए स्टॉर्म की वार्निंग है जिसमें विंड की स्पीड थर्टी से फोर्टी किलोमीटर पर आवर के आसपास रहने का पूर्वानुमान है और किसरमैन वार्निंग की बात करेंगे तो आने वाले पाँच दिनों के लिए फिशरमैन की वार्निंग है और जो विंड की स्पीड होगी वो थर्टी से थर्टी uh, फाइव से फोर्टी फाइव किलोमीटर और जो बेस्टिंग होगी विंड होगी वो फोर्टी फाइव uh, फिफ्टी फाइव किलोमीटर पर आवर के आसपास रहने का पूर्वानुमान है और सिग्नल की बात करेंगे तो साउथ गुजरात कोस्ट के लिए एल सी थ्री सिग्नल है और नॉर्थ गुजरात कोस्ट के लिए डी uh, सिग्नल uh, એકી વોર્નિંગ હે અભી વધુ અપડેટ્સ માટે જોડાતા રહો અમારી સાથે વી આર લાઇવ પર અને હા અમારી ચેનલને લાઈક કરો શેર કરો અને સબ્સ્ક્રાઇબ કરવાનું ભૂલતા નહીં